Hello guys, good morning. This is Maggie Raj here and today I am going to get discussed about the human eyes. Okay, so everybody know that importance of the human eyes. We can see by the help this colorful world. Okay, so let's discuss about the human world, human eye. So human eye is a most sensitive organs by which we can see this colorful world. Okay. जो ह्यूमन आई है, मानव नेत्र है, बहुत ही सेंसिटिव ऑर्गन है और इसकी हेल्प से हम इस कलरफुल वर्ल्ड को देख पाते हैं, अनुभव करते हैं और सुख भोगते हैं. ओके, सो ये जो भी मैं बोलता हूँ अब वो इसकी थ्योरी होगी. सो जस्ट रिमेम्बर इट, बी केयरफुली. सो ह्यूमन आई इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंड सेंसिटिव ऑर्गन्स बाय विच वी कैन सी दिस कलरफुल वर्ल्ड. ओके, ह्यूमन आई जो है बहुत ही सेंसिटिव ऑर्गन है और इसकी हेल्प से हम एक कलरफुल वर्ल्ड को देखते हैं. सो नाउ व्हाट विल इन विच वे द इमेज फाउंड बाय दिस एंड हाउ कैन वी सी एनी ऑब्जेक्ट इजीली. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हेन एवर एनी रे ऑफ लाइट, ओके, बी रिमेंबर इट, लिसन बी केयरफुली. Whenever any ray of light which falls on the cornea, okay, this part is cornea. Whenever any ray of light falls on this cornea, so maximum part of this ray of light get refracted and reaches up to the crystalline lens. This is a crystalline lens, okay, this, and it form their image at the retina. This is a retina. Okay, it form their image at the retina. So first of all, whenever any ray of light falls on the cornea, so its maximum part of the light get refracted and it reaches up to the crystalline lens, and crystalline lens form their image at the retina. Just real inverted, okay, real and inverted, the same process just like image formed by the camera. So whenever its image formed at the retina, so here presents the millions of the cell which get activated, okay, the million cell whatever be present in here get activates, and the massive signal which transmitted in the form of electrical signal and reaches up to the mind via optical nerves. Optical nerves के माध्यम से यहाँ जो millions के order में cell हैं, वो message signal electrical signal के form में optical nerves, यानी इसके through optical nerves के through mind में पहुँच जाते हैं, and we will see the image in easy way. Okay, so finally, human eye is a most sensitive organ by which we can see this colorful world. Its diameter is approx 2.3 cm, and least distance of the distinct vision, any स्पष्ट दृष्टि की जो न्यूनतम दूरी है, जितनी डिस्टेंस पर हम इजिली देख सकते हैं, least distance of the distinct vision is 25 cm. Okay, first of all, when any ray of light falls on the cornea, so its maximum part of the light get refracted and reached up to the crystalline lens, and crystalline lens is shaped just like a convex, and you know that how we image formed by the convex lens. So its image formed at the retina just like real and inverted, okay, in the same way just image formed by the camera. So whenever its image formed at the retina, so here presents millions order of the cells which get activates, and its massive signal which are in the form of electrical signal reached up to the mind via optical nerves, and any object will form their image by this. Okay, and here some defects, here also present some defects of the human eye. So defects of the vision, first of all here we discuss the first one is myopia, or we can say that near-sightedness.
means it's a that type of defect in which a person can see nearby object clearly but not distant object. Any इस type के जो fault में okay defect में कोई भी person near object को clearly देख पाता है but distant यानी दूर के object को clearly नहीं देख पाता. Okay, in this type of defect a person can see easily nearby object but not distant object clearly. Fine, region. So its region is first increase the length between eye lens and retina. यानी रेटिना और आई लेंस की जो बीच की लेंथ है वो इंक्रीज कर जाती है, या आप ऐसे कह सकते हैं फोकल लेंथ ऑफ आई लेंस डिक्रीजेस. जो आई लेंस है उसकी फोकल लेंथ डिक्रीज कर जाती है, ये इसके रीजन है. तो इसको रिमूव कैसे किया जाएगा? So we will use the concave lens to remove this type of defect. Okay, so let's we discuss by the ray diagram. Here three specific conditions. Okay, this is a near point. This is far point. Okay, and here remove. So this type of defect a person can see nearby object clearly. So nearby object की image जो है यहाँ पर retina पर clearly बन जाएगी. Okay, but distant को नहीं देख पाता. जो यहाँ से rays आएंगी वो यहीं पे intersect कर जाएंगी. करना कहाँ पे था? रेटिना पर. तो इसकी इमेज क्लियरली नहीं बनेगी. तो क्या करें इस प्रोसेस में? पूरा डायग्राम यही बनाइएगा. ये है, ऐसे जा रहे थे, बीच में हमने कॉनकेव लेंस यूज कर दिया. एंड यू नो दैट कॉनकेव लेंस हैज प्रॉपर्टी ऑफ डाइवर्जिंग नेचर. ओके, ये रेज को क्या कर देता है? डाइवर्ज कर देता है ऐसे. तो ये ऐसे हो जाएगा जैसे ये कहीं फोकल पॉइंट से आती हुई प्रतीत हो. मींस ये जो फार पॉइंट है इसको किसमें कन्वर्ट कर दिया? फार पॉइंट कन्वर्ट्स इनटू नियरर पॉइंट एंड दैट्स ओके. सो अब जो यहां पर था ये मूव करके रेटिना पे पहुंच जाएगा और इसकी इमेज क्लियरली बन जाएगी. ये फर्स्ट ऑफ ऑल वो सिचुएशन जिसमें कि क्लियरली इमेज बनती है. इन दिस टाइप ऑफ डिफेक्ट पर्सन कैन सी नियर बाय ऑब्जेक्ट क्लियरली बट नॉट डिस्टेंट ऑब्जेक्ट क्लियरली. सो वी विल यूज दिस कॉनकेव लेंस टू रिमूव दिस टाइप ऑफ लेंस. व्हेन एवर वी विल यूज दिस कॉनकेव लेंस सो दिस फार पॉइंट कन्वर्ट्स इनटू द नियर पॉइंट एंड जस्ट इट फील्स देन द रे ऑफ लाइट इज जस्ट कमिंग फील्स टू कमिंग फ्रॉम एनी नियरर पॉइंट एंड डैश and its image will form at the retina. Okay, so next one is hypermetropia or for sightedness. It is just reverse of the myopia. In this type of defect, a person can see distant object clearly, but not nearby object. In this type of defect, a person can see distant object clearly, but not nearby object. यानी ऐसे type के जो defect है, उसमें distant object को तो person clearly देख पाएगा, but nearby यानी पास के object को clearly नहीं देख पाता. अब ये क्यों होता है? So reason. Fill the length between eye lens
and retina. B, decrease. क्या कर जाती है? जो आई लेंस और रेटिना के बीच की लेंथ है वो डिक्रीज कर जाती है, इस वजह से ये डेवलप होता है। दूसरा पॉइंट आप ये भी कह सकते हैं कि फोकल लेंथ ऑफ आई लेंस बी इंक्रीजेस। जो आई लेंस की फोकल लेंथ है वो क्या कर जाती है? इंक्रीज कर जाती है। सो यूजिंग कॉन्वेक्स लेंस टू रिमूव दिस टाइप ऑफ डिफेक्ट, यानी ऐसे डिफेक्ट को रिमूव करने के लिए क्या यूज करते हैं? कॉन्वेक्स लेंस यूज करते हैं। सो हाउ विल रिप्रेजेंट बाय द रे डायग्राम? सो लुक हियर, दीज आर थ्री स्पेसिफिक कंडीशंस बाय व्हिच वी विल डिस्कस दिस सिचुएशंस। दिस इज अ फार पॉइंट, ओके, दिस इज नियरर पॉइंट, ओके। सो हियर वी कैन सी अ पर्सन कैन सी अ डिस्टेंट ऑब्जेक्ट क्लियरली, यानी दूर के ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पाता है। ऐसे नियर बाई ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख नहीं पाता, इसका मतलब ये रे ऑफ लाइट ऐसे इंटरसेप्ट करती है जाके, यानी जो रेटिना था उसके भी पीछे कहीं इंटरसेप्ट करेंगे, इसकी वजह से हमें ऑब्जेक्ट दिखाई नहीं देता, यानी ऐसे पर्सन को जिसको ये डिफेक्ट है उसको दिखाई नहीं देगा। तो क्या करेंगे, यही डायग्राम बनाइए। ये था, ये डिफेक्ट था, तो हमने क्या यूज किया? कॉन्वेक्स लेंस। और कॉन्वेक्स लेंस है द प्रॉपर्टी ऑफ कन्वर्जिंग नेचर ऑफ, सो जो फोकल पॉइंट से रे ऑफ लाइट आती हैं या चलती हैं उनको क्या कर देता है? पैरेलल कर देता है। तो जो रे ऑफ लाइट नियर पॉइंट से थी वो ऐसा महसूस होगा कि ये कहाँ से आ रही हैं, किसी फार पॉइंट से। सो नियर पॉइंट ये जो है इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कन्वर्ट फार पॉइंट में। So, in this case, this near point converts into the far point, and these rays which are coming from nearer point and just feels they are coming from any infinite point and its image formed at the retina. Okay? यानी अब यहाँ पर जैसे ही हमने convex lens use कर लिया, तो जो ray of light N से आ रहे थे nearer point से, वो कहाँ से महसूस होंगी? ऐसा लगेगा कभी कि वो रेज ऑफ लाइट्स जो थी वो किसी फार पॉइंट से आती हुई महसूस होंगी और उसकी इमेज क्लियरली रेटिना पर बनेगी। ओके, एंड नाउ थर्ड इज फ्रेश बायोपिया। So in this type of defect, a person is not able to see both type of object nearby and distant. Any इस type के defect में person ना तो ही हो पास के object देख पाता है clearly और ना ही दूर के। Means in this type of defect, a person is not able to see nearer, neither nearer nor distant object clearly, and it arises due to the looseness of the ciliary muscles after aging. मतलब जैसे लोग वृद्धावस्था में आ जाते हैं, एज हो जाती है 50+, यानी 50, 60, 70, इन दिस एज, तो यहाँ पर क्या है कि ciliary muscles जो होती है वो लूज हो जाती है, जिसकी वजह से उनका focal length या इसका adjustment change हो जाता है, और ना ही वो पर्सन नियर बाई ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पाता है और ना ही डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को। सो इन दिस टाइप ऑफ डिफेक्ट यूजिंग अ बाईफोकल लेंस, ओके, टू रिमूव दिस टाइप ऑफ डिफेक्ट। यानी बाईफोकल लेंस कैसे होते हैं? मतलब ये इस टाइप के होते हैं, आप देखते हैं ज़्यादातर बुजुर्ग लोग ऐसे चश्मे यूज करते हैं। इनमें क्या होता है, बोथ लेंस आर यूज्ड, अपर पोर्शन इज कॉनकेव, ओके,
concave lens and lower portion is convex lens. अब उनको अगर वहाँ पहले की तरह यूज करते तो उनको चश्मा एक बार कॉन्केव वाला यूज करते, पहला शॉर्ट साइटेडनेस, ओके, फिर दूसरा आता प्रेस बायो, अरे वो हाइपरमेट्रोपिया, उसके लिए यूज करते कॉन्वेक्स लेंस रिमूव करने के लिए. सो बार बार चेंज करना पड़ता, तो इसके लिए दोनों एक ही साथ यूज कर दिए गए. और ऐसे लेंसेज को बोलते हैं क्या, बाईफोकल लेंस. ये होते हैं बाईफोकल लेंस, बाईफोकल लेंस. एंड नाउ अडेज यूज कॉन्टैक्ट लेंस इन द प्लेस ऑफ बाईफोकल लेंस. अब देखते हैं कॉन्टैक्ट लेंस का यूज किया जाता है, सिर्फ लेंस आता है और उसको ऐसे आँख को एडजस्ट करके सिर्फ लेंस को लगा दिया जाता है. अब चश्मा लगाने की टेंशन फिनिश. ओके, सो इन दिस टाइप ऑफ दिस प्रेस बायोपिया, इन दिस टाइप ऑफ डिफेक्ट अ पर्सन इज नॉट एबल टू नाइदर नियरर ऑब्जेक्ट क्लियरली नॉट डिस्टेंट ऑब्जेक्ट क्लियरली. सो इट हैपेंड ड्यू टू द looseness of the ciliary muscles after aging of anybody. Okay, and to remove this used bifocal lens, and nowadays used a contact lens in the place of bifocal lens. And last one is astigmatized view. Okay, in this type of defect a person cannot differentiate the horizontal line or vertical line clearly. In this type of defect, a person cannot able to differentiate clearly the horizontal line or vertical line. So, remove this type of defect used cylindrical type of lens. देखते हैं कि ऐसे जिनको डिफेक्ट होते हैं उनको हॉरिजेंटल लाइन या वर्टिकल लाइन जब देखते हैं तो उनको कुछ बेंड सी नजर आती हैं. ये प्रॉब्लम होती है देखने में, एस्टिमेटाइज में. ओके, इस टाइप ऑफ डिफेक्ट में तो इसको रिमूव करने के लिए क्या यूज करते हैं, सिलेंड्रिकल टाइप के लेंस यूज करते हैं. यूजिंग सिलेंड्रिकल लेंस टू रिमूव द एस्टिमेटाइज टाइप डिफेक्ट. ओके, देखते हैं कभी कभी बहुत छोटे बच्चे होते हैं या बुजुर्गों में, बड़े लोगों में भी देखते हैं बहुत मोटे ग्लास का चश्मा यूज करते हैं, तो वो क्या होते हैं, एस्टिगमेटाइज होते हैं, उनको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन में डिफरेंशिएट करने में प्रॉब्लम होती है. सो ऐसे हैं जैसे ये आई है और ये कोई विंडो है, इसकी ये लाइन हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल है, इनको ये देख रहा है. तो जब ये देखेगा तो यहाँ पर इसकी ये रेटिना पर इमेज बनेगी, तो यहाँ पर जो इमेज बनती है वो कैसी है, ऐसी टाइप की बनती है. ओके, इसको ये लाइनें देखिए जो स्ट्रेट थी वो कैसी बेंड नजर आ रही है. तो इसमें अगर हम क्या कर दें, बीच में इसमें कॉनकेव ये सिलेंड्रिकल लेंस यूज कर दें, ये है के? ये है, इसमें बीच में सिलेंड्रिकल लेंस यूज कर दें, ये है, सिलेंड्रिकल टाइप लेंस. तो अब जो यहां पर इमेज बनी थी वो जैसी थी क्लियरली उसी तरीके से हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में उसको दिखाई देगी. ओके, सो दिस इज द एस्टिमेटाइज्ड डिफेक्ट. ओके, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.